الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سركار دو عالم نور مجسم شاه بني ادم رسول محتشم صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمایا جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا अल्लाह पाक उस पर दस राहत नाजिल फ़रमाता है सलूल हबीब सल्ला तला मुहमद सल्ला आइए आज पहले सबक का आगाज़ करते हैं अल्लाह पाक की शान अल्लाह पाक पर ईमान ये हमारा पहला टॉपिक है अल्लाह पाक के बारे में जो अक़ीदा है आ, कुरान हदीस ने बयान किया आइए उसको सुनते हैं और इसको जेनशीन भी कर लीजिए और अपने ईमान की हिफाज़त भी कीजिए ताकि हम कहीं ऐसी ग़लती ना कर बैठें जिसकी वजह से हमारा ईमान ज़ाया हो जाए मुसलमान होने के लिए ये ज़रूरी है कि इंसान अल्लाह पाक की वाहदानियत को माने और हज़रत महमद मुस्तफ़ा सल्ला वसल्लम की नबूवत और रिसालत को माने याद रखिए अल्लाह पाक एक है उसकी खुदाई में उसके कामों में उसके अहकाम में और उसके असमा में कोई शरीक नहीं अल्लाह पाक वह दूल शर्क है और अल्लाह ताला किसी का महताज नहीं बल्कि हर शहर अल्लाह पाक की महताज है अल्लाह पाक की बात का अक़ल के ज़रिए इहाता किया जाना ये मुमकिन नहीं है वो हमारे ख्याल और हमारी समझ से वरा है अकल, दानाई और हिकमत इन ज़राए से अल्लाह ताला की अज़ीम रात को जानना ये मुमकिन नहीं है वो ख़्याला से वरा है वो किसी हद में महदूद नहीं है अल्लाह ताला को हम क़ैद नहीं कर सकते वहाँ है यहाँ ऐसे नहीं फ... वईदा सालक इबादी अन्नी फ़न्नी करीब अल्लाह पाक के लिए यही काफ़ी है कि अल्लाह पाक हमारी शारक से भी ज़्यादा करीब है यही काफ़ी है अल्लाह पाक के लिए मकान साबित करना ऊपर वाला जानता है ये मुनासिब नहीं है अल्लाह पाक के लिए जी अर्श का मालिक वो तो सब चीज़ का मालिक है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन ये कहना कि ऊपर वाला जानता है ऊपर वाला नहीं ऊपर वाला तो कई ऊपर वाले होते अल्लाह तो अल्लाह पाक के लिए जगह का फ़ाइनल करना मकान का फाइ करना मकान साबित करना साबित करना ये मुनासिब नहीं है अल्लाह पाक के लिए यही काफ़ी है कि वो हमारी शारक से ज़्यादा करीब है अवैध सालक इबादी अन्नी फ़न्नी करीब बस इतना यही जब आपसे कोई पूछे अल्लाह पाक के बारे में कि अल्लाह पाक कहाँ है तो कही अल्लाह पाक हमारी शारक से, से भी ज़्यादा करीब है यही है तो अल्लाह ताला की रात का अक्ल के ज़रिए से इहाता नहीं किया जा सकता वो हमारे ख्याल से वो हमारी समझ से वरा है अक्ल दानाई और हिगमत इन ज़रा से अल्लाह ताला की अज़ीम रात को जानना मुमकिन नहीं और वो ख़्यालात से भी वरा है वो किसी हद में महदूद नहीं है किसी चीज़ को तस्वुर में तब ही लाया जा सकता है जब इसकी कोई तयशुदा शक्लो सूरत हो और अल्लाह पाक शक्लो सूरत पाक है लामहदूद है और हर पाबंदी से आज़ाद है लिहाजा अक़ल में इसकी कोई भी शक्लो सूरत बिठाना मुमकिन नहीं है अलबत् अल्लाह पाक की मखलूक पर गौर और तबदब्बर करने से और इसके साथ साथ अल्लाह पाक की दी हुई नियामत अक़ल को इस्तेमाल करने से अल्लाह पाक के वजूद की मार्फत मुमकिन है पहचान मुमकिन है अल्लाह पाक ना किसी का बाप है ना किसी का बेटा और ना ही इसकी कोई बीवी है जो ये माने या ये कहे कि अल्लाह पाक किसी का बाप है और या किसी का बेटा है वो दार इस्लाम से खारिज है अल्लाह पाक सारे कमालात का जामिया है हर नापाकीबुल बदखला बदखलाकी बेहयाई के कामों से पाक है किसी नक्स ताही या कमज़ोरी का इसकी रात में पाया जाना नामुमकिन है बिल्कुल नहीं हो सकता ऐसा झूठ बोलना अल्लाह, अगर कोई कहता है कि अल्लाह झूठ बोलने पे क़ादिर है वो वार इस्लाम से ख़ारिज है झूठ बोलना धोखा देना बदतमीज़ी करना वाहशत जहालत बेरहमी और जिस जैसी दीगर मजमूम चीज़ें अल्लाह पाक के लिए मुमकिन नहीं है अल्लाह पाक वक्त जगह और सम्द की हदूद से शक्ल सूरत और हर वो चीज़ जो मखलूक से मुशाहबत रखती है उससे पाक है अल्लाह पाक को दुनिया में देखना ये हमारे प्यारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा शब असरा हज़रत महमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख़ास हैं अलैहि वसल्लम ने माराज की रात अल्लाह पाक का जागती आँखों से सर की आँखों से दीदार किया है हाँ बाकी अंबिया कराम तो ने मुराकबा या ख्वाब की हालत में अल्लाह का दीदार किया है ये भी रिवायत मौजूद है और रिवायत में है कि सईदा इमाम आज़म अबू हनीफ़ा ऱी अल्लाह तो त्वाब में सौ मरतबा अल्लाह पाक का दीदार किया है तो इससे मालूम हुआ कि अम्बिया कराम के अलावा बादलिया जो अल्लाह ताली के नेक बंदे थे को भी अल्लाह पाक का दीदार हुआ है अल्लाह ताला मालिकुल तालिकलमल्क है यानी सब का सबसे बड़ा बादशाह है वो जो चाहे जब चाहे जैसे चाहे अपनी मर्ज़ी से करता है किसी का इस पर कब्ज़ा या तसलुत नहीं है और कोई इसके अरादे से उसे फेर नहीं सकता अल्लाह को ना ऊँग आती है ना नींद आती है वो सारे जहानों को हमेशा देखता है अल्लाह पाक ना कभी थकता है और ना उदास होता है अल्लाह पाक के सिवा कोई भी इस कायनात की हिफाजत करने वाला नहीं है वो सबसे ज़्यादा बर्दाश्त करने वाला ख़्याल रखने वाला और माँ बाप से भी ज़्यादा रहम करने वाला है अल्लाह पाक इसकी रहमत टूटे हुए दिलों का चैन है और सारी शानें और सारी आज़मतें सिर्फ उसी यानी अल्लाह पाक के लिए है सब शान सब खूबियाँ अल्लाह पाक को है रब्बिल आलमीन तमाम खूबियाँ सब खूबियाँ हैं अल्लाह पाक के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है आप किसी बंदे की कोई शान बयान करते हैं उसको मखलूक समझ के अम्बिया करामलातम हैं या सहाबा हैं अलिया कराम हैं अहले बैत हैं इनको जो शान बयान करते हैं तो याद रखिए इनको जो शानें मिली हैं इनको जो मरतबा मिला है जो मकाम मिला है ये अल्लाह पाक की अता है हाँ असल में हकीक़ी तौर पर शान अल्लाह त ही है किसी बंदे को कोई मिलता है कोई कमाल मिलता है कोई ख़ूबी मिलती है तो ये अल्लाह पाक की अ से मिलती है तो असल में सब शान सब आज़मतें सब खूबियाँ सब हम ये अल्लाह पाक की होती हैं मिसाल देखे ख़त्म करता हूँ आज का जो सबक़ है आप के सामने कोई चीज़ हो फॉर एग्ज़ाम्पल मोबाइल मोबाइल होता है आजकल अक्सर एंड्राइड सेट है इसके ज़रिए हम यहाँ एक जगह पे बैठ के अमेरिका क्या पूरी दुनिया में बात कर सकते हैं अब इसकी भी आ, सुन लीजिए इसको जो जिस कंपनी ने बनाया अगर आप इसकी कोई तारीफ बयान करते हैं यार ये फ्लाम कंपनी का मोबाइल ज़बरदस्त है अच्छा ये मोबाइल की कंपनी वाला जो है ना उसको पता चलेगा मेरे मोबाइल की तारीफ़ हो वो खुश होगा है ना अच्छा अब उस बंदे को किसने बनाया उस बंदे को किसने पैदा किया तो उस बंदे का जो खालिक है मालिक है वो अल्लाह ताला ही है तो पता चला सब खूबियाँ जो होती हैं ना सब तारीफें जो होती है, हैं हैं अल्लाह ताला की। तो सब खूबियाँ सब शानें सब तारीफ़ें ये अल्लाह पाक की हैं अगर बंदा किसी मखलूक को प्यारे आक सल्ला व्ल्लम के अफशान बयान कीजिए सरकारी दुआम सल्ला वसल्म को जो शान मिली जो मरतबा मिला जो मक़ा मिला किसने अदा किया हमारे रब ने अल्लाह पाक ने अता किया, तो पता चला सारी शानें और सारी आज़मतें सारी तारीफ़ें अल्लाह पाक की ही हैं हाँ किसी बंदे के पास कोई ताकती ताकत नहीं होती अल्लाह ताला की अता होती है अल्लाह ताला जिसको चाहता है अता फरमाता है तो अल्लाह पाक आ, के बारे में आज हमने जो सुना है दुआ करता हूँ अल्लाह पाक इसको याद रखने की और आ, अमल करके दूसरों तक भी पहुँचाने की तोफ़ी अता फ़रमाए इनशालाजिज़ उम्मीद करता हूँ तरतीब वाइज़ आप पास हमारा सबक जो है पहुँचता रहेगा और सुनने वालों से भी गुज़ारिश है कि आप भी बाकायदा तौर पर क्लास को अटेंड करें और इसकी बरकतों से फ़ायदा उठाएँ आमीन बिजान्नबीम सल्ला वसलम